Morning guys, day 10. That's our stay. And पीछे पूरी river चल रही है. We are at Jispa basically. कल रात को हम काफी late पहुँचे थे. We reached here at around 9 o'clock. Plan was to reach at around 5. But the roads were extremely challenging. आप लोगों को पता ही है, हमने बताया हुआ है last day पे. Unfortunately, Gopi और हम अलग हो गए थे because of which हमें पता नहीं चला. But when we came here, we came to know that Gopi's car, you know, got a slight damage in the front. Because of again there was a stone जो मैंने आपको बताया था, एक रास्ता था जहाँ पर बहुत ज़्यादा पत्थर की हाइट थी and we had to climb that. So उसका गाड़ी हल्का सा डैमेज हो गया है. So हम लोग जब यहाँ से अभी निकलेंगे, we might have to just stop by. उसका जो इंजन गार्ड है वो शायद हमें निकालना पड़े because that's just flapping because of the wind. And थोड़ा सा आगे बॉडी पर डैमेज हुआ है. I've not personally seen it, but this is what I've heard from them. We are going to push now from Jispa at around 11 o'clock. We are going towards Kasol. पहले हम मनाली में रुकने वाले हैं for lunch. So there's this place in Manali which is called Il Forno. It's a very famous place. There's a lady who's basically from Italy and she's settled down here in Manali. And she's running this place for more than 15-18 years. She serves amazing wood-fired pizzas. So humne bola ki hum wahan jayenge because last time hum gaye the, we really loved it. The other boys wanted to, you know, try out the same. So humne bola chalo wahi karte hain. So we are going to Manali for lunch to this place. And from there we'll push off to Kasol. Ye basically hamara stay hai guys. And that's the view. We have a small deck and we have an amazing view of the river. So guys, जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरी टोपी और जैकेट गायब हो चुके हैं. वेदर हो गया है एकदम नॉर्मल. टेम्परेचर है बाहर 20 डिग्री 22 डिग्री. अब क्या हम लोग को 3-4 डिग्री की आदत पड़ गई तो 20-22 में एकदम गर्मी लग रही है. सो टोपी और जैकेट हो गए हैं गायब और हम निकल गए हैं जिस्पा से. बजे हैं 12. हमारा स्टॉप है मनाली में. सो देयर इज दिस इटालियन प्लेस विच सर्व्स वुड फायर्ड पिज्जास विच इज़ नियर द हडिम्बा टेम्पल. सो वी आर हेडेड देयर फॉर लंच एंड वो करके हम जा रहे हैं कसौल की तरफ. आई डोंट एग्जैक्टली नो द लोकेशन. माई फ्रेंड हैज सेंट मी. तो एक बार हम मनाली पहुँचेंगे तब मैं लोकेशन देख लूँगा. बेसिकली माई फ्रेंड फ्रॉम मुंबई, शी इज़ सेटल्ड हेयर नियर कसौल नाउ. शी इज़ ओपन अवर ओन कैफे एंड a small homestay kind of a setup. So unka in fact ye pehla hi month hai homestay ka. Cafe to kafi time se chalu tha. So just as a support I told her chalo I'll come and you know I'll be there with you for a couple of days. I'll stay there. So also I haven't met her, so it'll be a good catch up for me. So hum aaj nikle hain thoda matlab 11 baje nikalna tha but 12 nikle hain. Hame bola gaya hai ki roads acche hain but Manali ke wahan thoda traffic mil sakta hai. So we're expected to reach by after everything around 6-6:30, which is late actually. थोड़ा जल्दी जाना चाहिए था. But the good thing is that today we relax there and tomorrow we are staying there itself. We are not going anywhere. So we are just going to kind of explore the आजू बाजू का area. And let's see. कल का थोड़ा एक दो matter मैं शायद miss हो गया बताना मुझे कि गोपी की गाड़ी थोड़ा touch वच हो के you know थोड़ा damage हो गई थी. सो अभी हमने क्विक फिक्स कर दिया उसको, टेम्प्रेरी सोल्यूशन लगा दिया. मेरी गाड़ी का भी आगे से थोड़ा वो जो हनीकॉम ग्रिल्स हैं वो थोड़े टूट गए बिकॉज एक जगह पे वो भी मेरा ग्रिल भी अटक गया था. बेसिकली बम्पर अटक गया था एंड ग्रिल कंप्रेस हो गया उसके चक्कर में. सो थोड़ा कल रात को मूड ऑफ था हम लोग का. बट देन एवरी डे इज़ अ न्यू डे. द सन राइज अगेन. सो आज नए जोश के साथ हम निकले हैं दोबारा. पता ही करेंगे. बजे हैं अराउंड 2:30. हमें यहाँ हिमाचल में सिसु के पास रोक लिया. वी वर एक्चुअली ट्रैवलिंग रियली फास्ट. सो अनफॉर्चुनेटली वी ड्रोव पास्ट द एसपी ऑफ दिस एरिया सिसु. वी वर आई थिंक अबाउट 80-90 पे थे हम. एंड बिकॉज ऑफ द एग्जॉस्ट देयर इज अ लाउड साउंड ऑब्वियसली. सो ही वाज ट्रैवलिंग विद हिज फैमिली. उन्होंने हमें आगे सिग्नल करके रुकवा दिया. सो यहाँ पे अभी हमने फाइन वाइन भर दिया है. जस्ट अबाउट टू लीव फ्रॉम हियर. जब तक यहाँ थे हम लोग, हमने बोला कुछ टाइम पास करते हैं, अभी अपना फाइन वाइन भर रहे हैं, इतना टाइम जा रहा है, कुछ कर रहे हैं. तो हमने इनको पूछा कि क्या दूसरे लोग भी फास्ट चला रहे हैं, हम उनको रोक सकते हैं? तो उन्होंने ओके बोल दिया. एंड हमने वो पीछे जो ट्रक देखा इस ट्रक को हमने रोका है. वी वर नॉट ड्राइविंग रैश एक्चुअली, वी वर फास्ट यस. बट ओके, सो द कॉप इज सेइंग वी कैन लीव नाउ. हम यहाँ पे एक घंटे से थे. The SP was angry, but now all the formalities have been done, and since we had all the papers and all in order,
सब जल्दी जल्दी हो गया, हमने फाइन भर दिया एंड जस्ट लीविंग। द कॉप्स हैव बीन रियली हेल्पफुल, जो भी मिस्टेक थी हमारी थी, बट देन या वी वर ऑन अ वेकेशन मोड सो वी थॉट लेट्स पुश, सो ठीक है, बट सो फार सो गुड, वी पुश टू मनाली। जो जगह थी जो मनाली में हम जा रहे हैं उससे लगभग 14 किलोमीटर दूर खाली, बट मैप्स हमें दिखा रहा है 1 घंटा 17 मिनट। अपेरेंटली हम जब से यहाँ मनाली की तरफ रोहतांग जो सॉरी अटल जो टनल है वो क्रॉस करने से ही पूरा ट्रैफिक ही है, मतलब एक तो सिंगल लेन है, ऊपर से एक के पीछे एक जैसे ह्यूज जैम। सो हम लोग अभी एक जैम में फंसे हुए हैं, इसके बाद मैप दिखा रहा है कि ये जैम छूट कर आगे एक और बड़ा जैम है जो मनाली में मेन मार्केट में एंटर करने के लिए, बिकॉज दिस प्लेस इज नेक्स्ट टू द ऑन द रोड टू वर्ड्स दी हडिम्बा टेम्पल। तो यार बॉम्बे की याद आ गई, इतने दिन से मज़ा आ रहा था, ये एंटर करते ऐसे लग रहा है तो बॉम्बे वाली ट्रैफिक, एक्चुअली बॉम्बे से भी वर्स्ट ट्रैफिक है। सो जा रहे हैं बस अभी, वी आर एक्साइटेड फॉर द लंच, बट बच गए हैं अब लगभग 4 एंड इट्स शोइंग 1 आवर 16 मिनट्स, तो मतलब 5:10 5:15 का ETA दिखा रहा है। आई होप ये कम हो जाए बिकॉज वी आर रियली हंग्री एंड वी वेटेड टू लॉन्ग फॉर दिस, यू नो, बट लेट्स सी, होप दिस ट्रैफिक क्लियर्स आउट। दोस्तों हम खड़े हैं मनाली के जाम में, जो पहले 20-25 मिनट दिखा रहा था 50 मिनट दिखा रहा है। 7 किलोमीटर के लिए 1 घंटा 8 मिनट, यार मुंबई से भी बेकार है। भाइयों आपको कैसा लग रहा है जाम में, बताइए हमारे दर्शकों को। बहुत भूख लग रही है हमको, भूख लग रही है, बात तो सही है, और माइंड फक भी हो गया थोड़ा। चल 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 चलो चलो गाइस बाद में मिलेंगे। गाइस घोर संघर्ष के बाद हम 6 बजे पहुंचे हैं इलफॉर्नो, ये है जगह, आपको थोड़ा क्लोजअप दिखाता हूँ। ये बेसिकली है जगह, इट्स नियर हडिम्बा टेम्पल, इट्स वेरी नाइस चिल आउट प्लेस, नोन फॉर इट्स पिज्जाज। ये भाई लोग यहाँ बैठे हुए हैं, सब ट्रैफिक से परेशान होके आए हैं, तो इन्होंने यहाँ पे बोतलें खोल दी हैं। भाइयों आंटी रोबर्ता, आंटी रोबर्ता की जय हो। मम्मी मैं नहीं पी रहा हूँ। नहीं पी रहा है। चलो भाई कैसा था ड्राइव गोपी? वेरी गुड। और पुलिस की पकड़? वो भी बहुत बहुत वेरी एक्सपेंसिव। यस नवाज भाई तुमको 10,000 रिक्शे को भेजने, वेरी एक्सपेंसिव ड्राइव। 8,500 रुपए हमने लंच के पहले ही दे दिए। मेरे पानी की तरह नहीं है। सो गाइस ये जगह है, दैट्स द व्यू, पूरी वादियों का व्यू है इधर। बहुत बढ़िया तरीके से जगह बनाई है, इट्स अ वेरी वेल मेड प्लेस। यहाँ पे इन्होंने फ्लावर्स की बहुत सारी वैरायटीज रखी हुई है। सो अब हम खाएंगे पिज्जा एंड देन वील पुश ऑफ टू कलगा वेर आर नेक्स्ट डे इज एंड टुमारो आल्सो वी गोना स्पेंड टाइम देयर। तो गाइज रात के बजे हैं 1 और हम पहुंचे हैं कलगा और यहाँ पर हम ट्रैक कर रहे हैं, आपको दिखाता हूँ। ये हमारा नाइट ट्रैक चल रहा है, बाहुबली आगे चल रहा है, बाकी भाई पीछे आ रहे हैं। चलो चलो चलो, कम ऑन, दिस इज अनदर एक्सपीरियंस, कम ऑन। अच्छा 20 मिनट ट्रैक, कम ऑन बॉयज। आज दोबारा फ्रेंड्स डे 10 का मैं सुबह शूट कर रहा हूँ बिकॉज हम लोग कल रात को यहाँ पर कलगा में रात को ट्रैक करके आए हैं। 1 o'clock वी रीच डाउन, ऊपर आते थे हमें 1:30 1:35 हो गया था। वी डोंट एक्सपेक्टेड दिस, द प्लेस इज़ वेरी ब्यूटीफुल, रात में तो कुछ दिख नहीं रहा था, बट आई जस्ट शो यू कहाँ से हम आए हैं। ये हम यहाँ से ऐसे पूरा रास्ता ट्रैक करते हुए पहाड़ चढ़ कर आए हैं एंड रात में पूरा हमने क्रॉस किया था। So we have got a heritage property which is I think more around 200 years old, jo hame kaha gaya,
and that's the property. If you see that. Wow, beautiful property, friends. And my friend Manasvi, she booked this for us. And यहाँ पर रात में हमने हमारा डिनर खाया था. She had prepared some good meals for us. It's very serene. The only sound I can hear is of birds chirping. So that sums up day 10.